Namaskar, I am Dr. Yogesh Jain, Senior ENT Consultant Surgeon in Benson's Hospital. खर्राटों के बारे में बहुत चर्चा हो रही है। क्या ये केवल एक समस्या है या इसका कोई नुकसान भी है शरीर पर? स्नोरिंग या खर्राटे जो हम कहते हैं वो पिछले हमें 10 से 15 साल से जानकारी प्राप्त हुई है कि इसमें शरीर पे बहुत नुकसान आता है। खर्राटों से अब शुगर की बीमारी, हार्ट की बीमारी, लकवे की बीमारी सब इनसे कनेक्टेड हो चुकी है। खर्राटों का मतलब ये है कि शरीर में कहीं ना कहीं सोते समय ऑक्सीजन की कमी हो रही है और खर्राटे अगर लंबे अरसे तक चल रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि लंबे अरसे तक शरीर में ऑक्सीजन ठीक से नहीं जा पा रहा, ठीक मात्रा में नहीं जा पा रहा। इसके कारण नेचुरली ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम there will be problems like diabetes, heart disease and even strokes. Therefore it is very important nowadays हमारे पास जो आधुनिक डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ है उससे हम पता कर सकते हैं कि ये रुकावट सांस में कहाँ आ रही है और उसका हम एंडोस्कोप जरिए दूरबीन से अंदर ही अंदर से वो रास्ते को हम खोल सकते हैं।